and Reform Commission of China. The Commission not only organizes the implementation of strategies and plans for economic and social development, but also promotes the joint constitutional implementation of the Belt and Road Initiative. Born in 1955, Mr. He Lifeng studied finance at the reputed Xiamen University and gained a doctorate in economics in 1998. He began his political career in Fujian province, where he served in important positions, including as the party secretary of Fujian and Xiamen cities. Mr. He Lifeng later served as the party secretary of Binhai New Area and deputy secretary of Tianjin Municipality and chairman of the Tianjin People's Political Consultative Conference. Mr. He Lifeng is a great friend of Pakistan and is an ardent advocate of Pakistan-China friendship. As the chairman of NDRC, he oversaw the planning of the 1+4 cooperation model under CPEC, with a greater focus on industrialization and socio-economic development of Pakistan. Under his leadership, NDRC worked with the Ministry of Planning, Development and Special Initiatives of Pakistan for the implementation of major energy, transport and connectivity projects of CPEC. In recognition of his services towards Pakistan and for promoting China-Pakistan economic corridor, the President of Islamic Republic of Pakistan is pleased to confer Hilal-e-Pakistan on Mr. He Lifeng. Mr. President, may I request you to decorate the award of Hilal-e-Pakistan upon His Excellency He Lifeng. 请何副总理走上授勋仪式台。 Mr. President, may I have your permission to close the investiture ceremony? 总统先生, 请允许我宣布仪式结束。 Thank you, distinguished guests. The formal proceedings of the special investiture ceremony are now over. The guests are requested to proceed to Liaquat Hall for refreshment, please. Thank you. ایوان صدر میں چین کے نائب وزیراعظم ہی لائفنگ کو ہلال پاکستان کا اعزاز دینے کی تقریب چین کے نائب وزیراعظم ہی لائفنگ صدر شی چنگ پنگ کے نمائندہ خصوصی بھی ہیں صدر ڈاکٹر عارف علوی نے چینی صدر کے نمائندہ خصوصی ہی لائفنگ کو ہلال پاکستان کے اعزاز سے نوازا ہے وزیراعظم محمد شہباز شریف بھی تقریب میں موجود ہیں اور چیئرمین سینٹ اور وفاقی وزراء اور اعلیٰ سول عسکری حکام بھی تقریب میں موجود ہیں چین کے نائب وزیراعظم کو ہلال پاکستان کے اعزاز سے نوازا گیا ہے اس پروقار تقریب کے اندر تینوں مسلح افواج کے سربراہان چیئرمین سینٹ سپیکر قومی اسمبلی اور دیگر وفاقی وزراء اور اراکین قومی اسمبلی جو ہیں موجود ہیں اور اس پروقار تقریب کے دوران ایوان صدر میں ہونے والے اس تقریب میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے چین کے نائب وزیراعظم کو ہلال پاکستان کے ایوارڈ سے نوازا ہے اس تقریب میں وزیراعظم محمد شہباز شریف بھی موجود تھے چین کے نائب وزیراعظم جو کہ پاکستان کے تین روزہ دورے پر ہیں آج انہوں نے ایک انتہائی اہم دن اور انتہائی مصروف دن پاکستان میں گزار رہے ہیں اس سے قبل ہم نے دیکھا کہ وہ پرائم منسٹر ہاؤس بھی گئے جہاں ان کی وزیراعظم محمد شہباز شریف سے ملاقات بھی ہوئی اور پاکستان اور چائنا کے درمیان 6 مفاہمت کی جو یاداشتیں ہیں ان پر بھی دستخط کیے گئے اور اس کے بعد ان کے اعزاز میں اس تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے ایوان صدر کے اندر جہاں صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے انہیں ہلال پاکستان کے اعزاز سے نوازا ہے اعظم دورہ پاکستان پر اس وقت جو ہے وہ
पहुंच गए हैं पाकिस्तान। आप अपनी स्क्रीन पर मनाजिर देख रहे हैं, बराहे रास्त मनाजिर हैं। ही लाइफिंग पाकिस्तान पहुंच गए हैं चीन के नायब वजीर आजम। इंतहाई तारीखी लम्हा है पाक चीन दोस्ती के हवाले से। ये इस वक्त आप तैयारा जो है वो पाकिस्तान पहुंच चुका है। आप अपनी स्क्रीन पर मनाजिर भी देख रहे हैं, ये बराहे रास्त मनाजिर हैं। चीन के नायब वजीर आजम ही लाइफिंग पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। निहायत ही तारीखी लम्हात हैं ये पाकिस्तान चीन दोस्ती के लिए। इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ही लाइफिंग पाकिस्तान पहुंच चुके हैं वजीरे दाखला राना सनाउल्ला, वजीरे मनसूबाबंदी और तरक्की अहसन इकबाल इनके इस्तकबाल के लिए यहां पर मौजूद हैं। ये आप स्क्रीन पर मनाजिर देख रहे हैं। चीन के नायब वजीर आजम ही लाइफिंग इस वक्त तैयारे की सीढ़ियां उतर रहे हैं, पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान का 3 रोजा दौरा है ये, इस्लामाबाद पहुंचने के मनाजिर हैं। तैयारा लैंड कर चुका है। इस वक्त आप स्क्रीन पर मनाजिर देख रहे हैं, वजीर दाखला राना सनाउल्ला, वजीर मनसूबाबंदी और तरक्की अहसन इकबाल इस वक्त जो है वो मौजूद मेहमान का इस्तकबाल कर रहे हैं। उन्हें बच्चों की तरफ से फूलों का गुलदस्ता पेश किया जा रहा है। चीन के नायब वजीर आजम ही लाइफिंग पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। निहायत अहम दौरा है ये सी पैक के हवाले से, सी पैक को नई बुलंदियों तक ले जाने के हवाले से। वजीर दाखिला राना सनाउल्ला से मुसाफा हो रहा है इस वक्त चीन के नायब वजीर आजम ही लाइफिंग का। वजीर मनसूबाबंदी और तरक्की अहसन इकबाल और मुशीर उमीर खारजा तारिक फातमी भी इस वक्त उनके इस्तकबाल के लिए यहां पर मौजूद हैं। आप अपनी स्क्रीन पर मनाजिर देख रहे हैं। इंतहाई तारीखी लम्हा है पाकिस्तान और चीन की दोस्ती के हवाले से। चीन के नायब वजीर आजम ही लाइफिंग इस वक्त पाकिस्तान पहुंच चुके हैं, इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। उनका इस्तकबाल किया जा रहा है, पुरतपाक इस्तकबाल किया जा रहा है उनका सी पैक के हवाले से, जो कि पहले ही उसको गेम चेंजर मंसूबा कहा जाता है पाकिस्तान और चीन की इक्तसादियात के हवाले से, पाकिस्तान की माशी मजबूती के हवाले से निहायत अहमियत रखता है। और यह दौरा चीन का, चीन के नायब वजीर आजम ही लाइफिंग जो कि इस वक्त नुमाइंदगी कर रहे हैं, आपको बता दें सदर चीन के शी जिनपिंग की नुमाइंदगी करते हुए चीन के नायब वजीर आजम ही लाइफिंग इस वक्त पाकिस्तान पहुंच चुके हैं, इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। उनका इस्तकबाल किया जा चुका है। ये इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर वही मनाजिर देख रहे हैं नाजिन। ये गाड़ी जो है उनके लिए तैयार की गई है और इसमें चीन के नायब वजीर आजम ही लाइफिंग जो है वो अब इस्लामाबाद पहुंचे हैं और इसमें वो अपना आगे का सफर शुरू करेंगे। चीन के सदर शी जिनपिंग के खुसूसी नुमाइंदे चीन के नायब वजीर आजम ही लाइफिंग पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान की क्यादत से दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल करेंगे। चीन के नायब वजीर आजम, वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से भी मुलाकात करेंगे। और खुसूसी अहमियत का हामिल है यह दौरा पाकिस्तान चीन इक्तसादी राहदारी नई बुलंदियों तक ले जाने के हवाले से। कहा जा रहा है कि जैसे कि वजीर मनसूबाबंदी तरक्की अहसन इकबाल की तरफ से भी कहा गया कि ML1 मनसूबा जो कि रेल का मनसूबा है, इंकलाबी मनसूबा है, इसमें इसके हवाले से भी जो है वो बात होगी, इसको भी फर्दर जो है वो बढ़ाया जाएगा। ही लाइफिंग इस वक्त पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। विफाकी वुजरा राना सनाउल्ला और वजीर मनसूबाबंदी अहसन इकबाल और मुशीर उमूर खारजा, वजीर आजम के मुशीर उमूर खारजा तारिक फातमी भी ने उनका इस्तकबाल किया है। ये एयर चाइना का तैयारा पाकिस्तान लैंड कर चुका है। चीन के नायब वजीर आजम ही लाइफिंग पाकिस्तान इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। उनके इस्तकबाल की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और उनका एयरपोर्ट पर उनका इस्तकबाल किया जा चुका है। विफाकी वुजरा राना सनाउल्ला और अहसन इकबाल तारिक फातमी ने मौजूद मेहमान का इस्तकबाल किया, बच्चों ने फूलों के गुलदस्ते पेश किए और चीन के नायब वजीर आजम ही लाइफिंग चीन के सदर शी जिनपिंग की खुसूसी नुमाइंदगी करते हुए इस वक्त पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। उनका 3 रोजा दौरा है, निहायत अहमियत का दौरा हामिल यह दौरा है। और इस वक्त आपको बता दें कि चीन के नायब वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से मुलाकात करेंगे और इस वक्त ये एयरपोर्ट से रवाना हो चुके हैं। चीन के